हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग वीडियो। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों अभी जा रहे हैं हम गाड़ी लोड करने। आप लोग देख सकते हैं गाड़ी लगा हुआ है और बने रहेगा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को दिखाते हैं लोडिंग का वीडियो और बहुत ही मज़ा आने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम गाड़ी लोड कर रहे हैं। हंसी आ गई दोस्तों, हंसी हंसी हंसी। बारिश भी आ गया लो, बारिश भी आ गया दोस्तों। पानी बहुत तेज आ गया।
भाई